मॉम, डैड, दरवाजा खोलिए प्लीज। क्या हुआ अमायरा? इतनी रात में तुम शोर क्यों मचा रही हो? डैड, उस घर के खिड़की पे कोई खड़ा है डैड। प्लीज आप मेरे साथ मेरे कमरे में चल के देखिए प्लीज डैड, वहाँ पे कोई है डैड। फियरफुल नाइट्स के इस अंधेरी दुनिया में आप सभी का स्वागत है। हमारी आज की कहानी पूरे सुनने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और ऐसे ही डरावने और नए कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और उसके पास में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। और अगर आपको हमारी ये स्टोरी पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और ज़रूर कमेंट करके बताइए कैसा लगा आपको। तो चलिए हमारी आज की कहानी सुनने के लिए चलते हैं हमारे नरेटर के पास। अमायरा और उसकी मॉम डैड बहुत दिनों से रेंट पे एक घर ढूंढ रहे थे क्योंकि उनके घर में कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा था, पर उनको कहीं पे भी एक अच्छा सा घर नहीं मिल रहा था। फिर बहुत ढूंढने के बाद आखिरकार उन्हें अपने घर से थोड़ा दूर एक घर रेंट पे मिल गया और वो घर अमायरा और उसके पेरेंट्स को बहुत ही अच्छा लगा। पर उस घर के एकदम पीछे ही एक डरावना सा घर था और जो कि बिल्कुल खाली था क्योंकि वहां पे कोई नहीं रहता था। उस वजह से अमायरा को वो घर थोड़ा मिस्टीरियस लगी और अमायरा का रूम घर के पिछले हिस्से में होने के कारण उसके रूम से उस डरावना सा घर का व्यू साफ दिखाई देती थी। पहले कुछ दिन अमायरा को उस रूम में डर लगती थी, पर थोड़े दिनों बाद ही अमायरा को उस रूम की आदत हो गई और धीरे धीरे उसकी डर भी निकल गई। मगर एक रात अमायरा के साथ एक अजीब घटना हुई। अमायरा रोज की तरह रात 10 बजे डिनर करने के बाद अपने सोने की तैयारी कर रही थी, पर अचानक उसकी ध्यान उसके कमरे के खिड़की पर पड़ी। उसे ऐसी लगी जैसे उस डरावने से घर के ऊपर वाले कमरे के खिड़की में कोई खड़ा है। ये देखकर अमायरा एकदम से चौंक गई। पहले अमायरा सोच रही थी शायद ये उसके वहम है और वो बार बार अपने आप को ये यकीन दिलाती रही कि ये सिर्फ उसकी आंखों का धोखा है। पर उस वक्त वहां पे सच में कोई था जो कि अमायरा को साफ नजर आ रही थी। मॉम, डैड, दरवाजा खोलिए प्लीज। क्या हुआ अमायरा? इतनी रात में तुम शोर क्यों मचा रही हो? डैड, उस घर के खिड़की पे कोई खड़ा है डैड। प्लीज आप मेरे साथ मेरे कमरे में चल के देखिए प्लीज डैड, वहाँ पे कोई है डैड। ठीक है, चलो। अमायरा अपने डैड के साथ अपने कमरे में गई। कहाँ है अमायरा? कोई भी तो नहीं है वहां पर। तुमने शायद कोई डरावना सा सपना देखा होगा, इसलिए तुम्हें मैं बोलता हूँ कि रात में हॉरर मूवीज मत देखा करो। डैड आई स्वेयर वहाँ पे कोई था, मैंने देखा है उसको। अमायरा कोई नहीं है वहां पे, वो तुम्हारे वहम है। चलो सो जाओ। फिर अगली रात जब अमायरा फिर से अपने सोने की तैयारी कर रही थी तो दोबारा उसे उस घर के ऊपर वाले कमरे की खिड़की में कोई नजर आई। अमायरा डर के अपने मॉम डैड को चिल्ला के अपने कमरे में बुलाने लगी। मॉम, डैड, जल्दी से मेरे कमरे में एक बार आए, प्लीज आए एक बार। मॉम, डैड, प्लीज एक बार जल्दी से मेरे कमरे में आए। अमायरा की आवाज सुन के उसकी मॉम डैड जल्दी से उसके कमरे में गए। क्या हुआ अमायरा? डैड, आप कहते थे ना ये मेरी बहन है, वो देखिए उस घर में। हाँ, खा गया वो, अभी तो वहाँ पर ही था। मैंने सच में देखा डैड वहाँ पे किसी को। प्लीज डैड, मुझ पे विश्वास कीजिए डैड।
ओहो अमायरा, तुमने फिर से शुरू कर दिया। फिर से तुमने इतनी रात में शोर मचा रही हो। वो घर एकदम खाली है, वहाँ कोई भी नहीं रहता, तो खिड़की में कौन होगा? तुम चुपचाप सो जाओ और दोबारा शोर मत मचाना। कल तुम्हारा सुबह स्कूल है ना, चलो सो जाओ। अमायरा के पेरेंट्स को उसकी बात पर यकीन नहीं हो रहा था, इसलिए अमायरा ने ठान ली थी कि वो सबके सामने सच लेकर आएगी। तो फिर अगली रात जब अमायरा का पेरेंट्स सो गया तो उसने एक टॉर्च लेकर उस डरावने से घर के लिए निकल पड़ी। अमायरा ने ठान ली थी कि आज वो उस घर में जाके देखेगी कि वो कौन है। फिर उसने जब घर में घुसी तो वहां पे चारों तरफ अंधेरा था। फिर उसने जब अपना टॉर्च ऑन किया तो उसे वहां पे चारों तरफ सिर्फ मकड़ी के जाल दिखे। फिर उसने सीढ़ियां चढ़ के उस ऊपर वाले कमरे में जाने लगी और उस कमरे में जाने के बाद अमायरा को वो खिड़की दिखाई दिया जहां पर कोई रोज रात को खड़ा रहता है। अमायरा उस खिड़की के पास गई और वहां से अमायरा का कमरा साफ दिखाई दे रही थी। पर अचानक अमायरा ने देखी उसके रूम के लाइट ऑन हो गया। अमायरा ने सोची शायद उसकी मॉम या डैड उसके कमरे में गए हैं और उन्हें पता चल गया कि वो अपने कमरे में नहीं है। अमायरा ये सब सोच ही रही थी तो अचानक उसने देखी उसके कमरे में उसकी उम्र की एक लड़की उसकी मॉम के साथ बात कर रही है। पर अमायरा ने जब ध्यान से देखी तो वो लड़की हूबहू उसकी तरह दिख रही थी। अमायरा ने वहां से चिल्ला के अपने मॉम को पुकारने लगी। मॉम, मॉम, मॉम इधर देखिए, मॉम। पर कोई फायदा नहीं हुआ, उसकी मॉम तक उसकी आवाज नहीं पहुंची। अमायरा दौड़ते हुए उस रूम के दरवाजे के पास गई और वहां से निकालने की कोशिश की। पर वो नाकाम रहा क्योंकि दरवाजा बाहर से बंद हो चुका था। तब अमायरा को समझ आ गई कि इस घर में जो चुड़ैल थी वो उसकी रूप लेकर उसके घर चली गई और अमायरा को इस घर में कैद कर दिया। और फिर वो चुड़ैल अमायरा के रूप में उसकी मॉम डैड के साथ उनकी बेटी बनकर रहने लगी और अमायरा उस हॉन्टेड घर में हमेशा हमेशा के लिए कैद हो गई।